हेलो एवरीवन। जैसा कि मैंने कहा था पिछले वीडियो में कि ऑनलाइन मैंने माइक ऑर्डर किया है, जो कि अमेजन से किया है, जो आ चुका है। ये देखिए पूरी तरह पैक है और इसको अभी ओपन किया जाएगा और अनबॉक्सिंग और रिव्यू की जाएगी। तो आप अभी देखें, मैं इसको आपके सामने ही ओपन कर रहा हूँ और देखिए ये किस तरह की पैकिंग में है और इसमें कैसा क्या निकलेगा, वो सारी बातें आपको यहाँ पर वन बाई वन बताई जाएगी। तो ये बिल है, ये बिल है। इसकी प्राइस जो है, जो अभी आपको निकाल के दिखाऊंगा माइक, इसकी यहाँ पर 1095 रुपीज़ है। पैकेट के अंदर जो ये पैकिंग खोलने पर ये देखिए इस प्रकार बॉक्स निकलेगा और कैसा बॉक्स है, इसमें क्या है, वो मैं अभी आपको यहाँ दिखाऊंगा अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करते समय। तो ये है ओनली एंड ओनली वन ओनली बेस्ट बोया B1M1। तो इसकी आज अनबॉक्सिंग की जाएगी, फिर रिव्यू किया जाएगा। आप देखें इसको, और इस पर जो लिखा हुआ है वो आपको बता दूं। ये मॉडल नंबर लिखा हुआ है फ्रंट में B1, और ये लिखा हुआ है कि ये किस यूज में आता है, मतलब ये स्मार्टफोन्स के यूज में, कैमकॉर्डर और DSLR, ऑडियो रिकॉर्डर, PC ETC कई चीजों में इस माइक का यूज होता है। तो सबसे पहले इसको अनबॉक्स करते हैं, यानी बॉक्स से बाहर निकालेंगे। तो देखें, इस बॉक्स के अंदर जो निकल रहा है वो मैं आपको बता रहा हूं। ये बॉक्स हटा दिया मैंने निकाल के। ये डॉक्यूमेंट्स हैं, जिसमें कि वारंटी कार्ड है इसका, ये भर के आता है, या इसका जब जरूरत पड़ेगी तो इसका कोई मतलब नहीं है, ठीक है। और ये अपना मैनुअल है, यूजर मैनुअल, तो इसकी भी जरूरत नहीं है। तो जो जरूरत है वो सबसे पहले बताऊं, ये देखिए ये लेदर का पैकेट है। लेदर पैकिंग में इसमें ये कैरी केस है, कैरी केस। इसके अंदर क्या निकल रहा है वो मैं आपको यहाँ दिखा रहा हूँ। इसमें जो निकल रहा है वो माइक है, और ये माइक देखिए कंप्लीट माइक है यहाँ पर। ये देखिए ये कंप्लीट माइक, और वायर, ये इसकी वायर है, ये काफी लंबी है। कितनी लंबी है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर ये करीब 20 फीट लंबी है, 20 फीट लंबी है, और जो कि अप्रोक्स 6.96 मीटर, यानी 6 मीटर से भी ज्यादा लंबी है, ठीक है। ये लेदर बॉक्स के अंदर, ये बैग के अंदर, यानी ये कैरी बैग के अंदर अभी एक और है पैकिंग। और क्या है इसमें, ये कोई इसकी सेफ्टी के लिए दवाइयां रहती हैं, तो ये अलग है, ये सेफ्टी वाली, और ये बैग अलग रख दिया। अब इसके अंदर जो है छोटा पैकेट निकला है, इसमें क्या है इसको भी मैं आपको दिखा रहा हूं। देखिए पहले इसकी बता रहा हूं। इसमें जो ये है सेल, बैटरी बोलते हैं इसको, ये माइक में लगाई जाएगी। इसमें कनेक्टर में, एडाप्टर में, या इसको कंडेंसर भी बोल सकते हैं। जब इसका उपयोग कब किया जाता है, जब एक DSLR कैमरा यूज करते हैं तब इसका उपयोग किया जाता है। स्मार्टफोन के लिए बैटरी का कोई जरूरत नहीं है। और ये जो है ये स्पंज है, या वाइन कवर भी बोल सकते हैं, इसको माइक पे लगाते हैं। तो वो मैं जब लगाऊंगा तब आपको बताऊंगा। अभी सभी जो पार्ट हैं माइक के, तो उसके नाम बता रहा हूं। अनबॉक्सिंग हो रही है जो, और ये क्लिप है। इससे क्या है, जब प्लेटफॉर्म पर सेट करते हैं कॉलर वगैरह में, लास्ट में इसकी जरूरत पड़ती है माइक में सेट करते समय। और ये है जैक, ये जैक है, जो कि एक जैक ये है। ये दोनों जैक जो है, एक मोबाइल में, एक स्मार्टफोन PC या अपने कंप्यूटर में लगाकर
अपनी रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो अब मैंने बताया, अब ये है मेन वायर, देखिए अब इसका भी बताते हैं पार्ट वाइज। तो ये जो है ये माइक है, इस पर कवर चढ़ाएंगे, ये स्पंज कवर है, देखिए इसको चढ़ाते हैं, बहुत इजीली चढ़ जाता है। और इससे क्या होती है, नॉइज कैंसिलेशन होती है, जो नॉइज बाहर की आती है अनावश्यक, तो वो दूर रहती है, इसमें अंदर नहीं जाती और साफ सुथरी आवाज आती है। और ये है कनेक्टर यानी कंट्रोलर। इससे कैसे कंट्रोल, जैसे कि सेल लगाने के बाद में किया जाता है, तो पहले सेल लगाते हैं, सेल लगाने के लिए इसको खोलते हैं, ये देखिए ऐसे खोलेंगे, इसमें चूड़ियां रहती हैं, ये देखिए खुल गया, देखो ये खोलने के बाद में ये जो जिस प्रकार की स्प्रिंग अपनी टॉर्च में रहती है, उसी स्प्रिंग के बीच में इसको सेल को लगाया जाता है। तो मैं यहाँ सेल भी लगा के दिखा रहा हूं आपको। तो आप देखिए फिर यहाँ पर कि इसमें सेल लगा दिया मैंने, ये कंडेंसर यानी सेल यानी बैटरी, अपनी भाषा में बताएं बैटरी, जो कि ये इसको कंट्रोलर भी बोलते हैं। और इसको इस प्रकार से घड़ी की दिशा में इसको टाइट कर देंगे। अब ये पूरी तरह से जो मेन माइक है वो ये है, ठीक है, कंट्रोलर। अब इसमें क्या है, सबसे जरूरी बात ये है, जब अपन कैमरा में यूज करेंगे माइक को कनेक्ट करके, कनेक्ट कैसे होगा कैमरा के लिए, इसको लगाना पड़ेगा, इस जैक का यूज करेंगे। और मोबाइल के लिए जो इसमें वायर में लग के आया है उसी को लगाएंगे, ठीक है। और जब कैमरा में लगाते हैं तो कैसे लगाते हैं, ये देखिए इन दोनों को ऐसे ऐसे लगाएंगे, ठीक है। और ये पीसी और कंप्यूटर या कैमरा में कनेक्ट हो जाता है, और मोबाइल के लिए ये डायरेक्ट रहता है, ठीक है। और जब कैमरा में लगाएंगे तो इसको ऊपर कर देंगे स्विच को, इस स्विच को पे भी ध्यान दें। और स्मार्टफोन के लिए इसको नीचे कर लेंगे स्विच। तो अब रह गया ये क्लिप लगाना। क्लिप लगाने के लिए क्या करना है, ये माइक पे कवर चढ़ाई दिया है अपन स्पंज का, ये वाइंड कवर है, जैसे कि नॉइज कैंसिलेशन होता है। और ये क्लिप लगा रहे हैं, देखिए क्लिप कैसे लगेगी, इसको नीचे जगह रहती है वहां पर ऐसे फंसा देंगे। अब ये कंप्लीट है। नाउ द माइक इज कम्प्लीटली रेडी फॉर टेस्टिंग। अब माइक पूरी तरह से टेस्टिंग के लिए तैयार है। तो अभी तक जो आप आवाज सुन रहे थे वो मोबाइल की इंटरनल माइक की आवाज थी। अब जो सुनेंगे वो माइक रहेगा बोया, ये बोया माइक रहेगा, जो कि अब ये इसका बॉक्स है। और ये यहाँ पर पूरा माइक है, जिसमें कि सभी मैंने दिखा दिया है इसका सामान, जैसे ये माइक, मेन माइक, ये कंट्रोलर, ये जैक, और इसमें जो बैटरी है LR44 की, तो इसको कनेक्ट करते हैं। ये माइक जो कॉलर के पास रखना है, कितनी पास जो अपने मुंह से डायरेक्ट हवा निकल रही है, एयर निकलती है, वो इसमें माइक में ना जाए। हालांकि इसमें वॉइस कैंसिलेशन वाइंड कवर लगा है, लेकिन फिर भी इसको ऐसे दूर रखना है। ये मैंने लगा दिया। अब ये कंप्लीट है। अब ये आप बोया BY-M1 माइक से आवाज सुन रहे हैं, एक्सटर्नल माइक है, जो कि बेस्ट माइक है किसी भी यूट्यूबर के लिए, ब्लॉगर के लिए, और जो प्रोफेशनल वीडियो रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं उनके लिए भी है। और मेरे हिसाब से बहुत अच्छा माइक है। यदि आप ऐसा माइक लेना चाहते हैं, इसका मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बिल बताया, और ये भी है, तो ये मैंने अमेजोन से ऑनलाइन मंगाया था। तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप देख सकते हैं वहां से। और बाकी जो और आगे के जो माइक रहते हैं उनका लिंक भी मैं अपने हिसाब से नीचे दे दूंगा। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में बताएं, और कोई भी क्वेश्चन माइक से संबंधित हो तो आप पूछ सकते हैं, जिसके बारे में आपको कमेंट में रिप्लाई करूंगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, वंदे मातरम।